everyone, welcome to Outstyle, and this is my own wedding tutorial. I mean, what can be more interesting, exciting and scary than your own wedding tutorial? So I'm very excited. I have about 1.5 hour. I decided not to go to any salon, or hire a makeup artist. I have so many beautician friends and stylist friends who wanted to do my makeup and my hair for me today. But I thought that if I've actually learned something from my YouTube all these years, my makeup skills and everything practiced, so I should be able to do this myself. I should be able to pull it off. That's what I think. I might be wrong. Maybe I'm wrong that I'm doing my makeup myself with all the chaos and stress and anxiety. Maybe I should do makeup karna chahiye tha. But I just wanted to do this myself. I got a lot of encouragement from Nadia. Anyways, आज शादी का मेकअप है, कल वो जो वलीमा है उसका मेकअप है, तो if I go wrong, then I'll not do it tomorrow. Then I'll ask one of my friends, please help me. So आज actually it's a test of my skills, my nerves and my concentration. तो what kind of bride I want to be? I don't want to overdo anything. I want के मेकअप, मैं आपको अपना ड्रेस दिखाती हूँ. ड्रेस कुछ ऐसा है. So with this nice pistachio green, I have two options to add the green actually in my eye makeup, or I can go gold, browns. Pink is not happening because pink bilkul off ho jayega. Aur mere abhi aaj ke tutorial mein aapko awaazein aaye hain, shor tak tak pak pak cheekhne ki awaazein, to it's natural because shaadi wala ghar hai, bacche wala ghar hai. Well, they will be here in 2 hours, the groom and his family, so I better get ready. And I just wanted to share this very special moment, special day of my life with you all. Let's get started. I prepped my skin with the Charlotte Tilbury's Magic Cream. I've got a miniature right here, which I use for traveling. Mini. And I used actually a lot of it. Here in Islamabad, there is so much dryness that the skin, whatever you moisturize, it is dry. But thanks to my Karachi ka weather, and I'm here only for 2 days, so until now, the dryness और विंटर के इफेक्ट मेरे स्किन पे शो नहीं हो रहा है इतना बुरा. बट येस, आई हैव टू डू इट लाइक 15 मिनट. आई विल मसाज दिस स्पेशली अंडर माई आईज, क्योंकि मैं सोई नहीं, मैं मेहंदी लगा रही थी रात को, मेरी फ्रेंड्स लगा रही थी. आई वॉन्टेड इट टू बी वेरी सिंपल. ये जल्दी उतार लिया, ये जल्दी उतार लिया, तो थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है. मैं तंग हो रही थी, सुबह के 4 बज गए थे एंड आई वॉन्टेड टू स्लीप. दिस इज ब्यूटिफुल बिकॉज आई रिमेंबर्ड कि अम्मी, फैसल की मदर, ने मुझे कहा था कि नादिया मेहंदी ज़रूर लगाना. एंड आई डोंट लाइक, स्पेशली लाइक द स्मेल ऑफ द मेहंदी, आई डोंट इन्जॉय इट. बट ये क्योंकि अम्मी ने कहा था तो मुझे करना था, मैंने सोचा था जो उन्होंने कहा है तो आई हैव टू डू इट. एनी वे, स्किन को प्रेप मैंने कर लिया है. नाउ व्हाट एम आई गोना डू इज, दिस इज अनदर शार्लेट टिलबरी का फ्लॉलेस फिल्टर, शाइनर कह लें, इट्स अ टिंट विद अ लॉट ऑफ शाइन. ये मैं इसको अगेन, आई वॉन्ट टू लुक लाइक अ ग्लोई ब्राइड, नॉट ओवर डन, बट माई आइडियोलॉजी इज दैट यू शुड शाइन नो मैटर वॉट. जो शाइनी पार्ट्स हैं जो कि मुझे हाईलाइट करने हैं, वुड बी राइट हेयर. सो मैं इधर ऐड करूँगी. And then my friend is here, and I told her I'm not talking. Thank you. बच्चों को time पे तैयार करा देना आसिया, please. आसिया is here from Lahore. तो आसिया, thank you so much. बस बहुत शुक्रिया. अच्छे तरीके से शीशा रखवा दिया. बेहतरीन. और वो काम. बहुत शुक्रिया. बस अजान तैयार हो जाए, जेल लगाई है उसने, सब अच्छे बच्चे खूबसूरत लग रहे हो, क्यान तैयार हो जाए. इंशाल्लाह इंशाल्लाह. क्यान का पैम्पर वगैरह सब देख लेना, क्यान का पैम्पर वगैरह फ्रेश हो, हाँ मेहमानों को फील ना आए. हाँ जी, वो ऊपर है सारे बॉक्सेस, ऊपर ऊपर यहाँ अलमारी में. अच्छा जी, ग्रूम्स फैमिली के जो गिफ्ट्स हैं वो थोड़े से, हाँ ऊपर वाले मुझे दिखा दो, गिन के कितने हैं. एक इसमें मम्मी की वो इयररिंग्स हैं, पांच जो है ना वो ब्लैक हैं, दो व्हाइट हैं. अच्छा, उनसे नामों का लेना है ना, नाम का, नाम वाला चीज वो लेनी है. उसमें एक एक्स्ट्रा ले लेना, वो मम्मी की इयररिंग्स है तो वो मम्मी के उसमें डाल लें. पेपर लगवा दें ऊपर. हाँ जी, ताकि फिर हम उसमें नाम लिख दें. थैंक यू. देखा क्या मजे की इसमें शाइन आई है. ओह माय गॉड, आई एम ग्लोइंग. तो ये थोड़ी टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं. अच्छा, अजीब बात है कि मेरा ये साइड थोड़ी ऑरेंज हो गई है बिकॉज मेहंदी का कलर्स पे लग गया. माई लिप्स आर एक्सट्रीमली ड्राई, आई एम गोइंग टू यूज माई सिसली इंटेंस लिप क्रीम. और जो दूसरा ये नेल्स लगाने की वजह से मेरी इतनी हिंड्रेंस हो रही है, मुझे बिल्कुल आदत नहीं है बड़े नेल्स की.
आई मीन वीडियो ट्यूटोरियल में कर लेती थी उसमें कभी थोड़ी देर, अब बड़ा अरसा हो गया. आई एम नॉट यूज टू दिस और मुझे अजीब लग रहा है इसमें से कुछ भी निकालना, अप्लाई करना. आई डोंट नो लड़कियाँ बड़े लेंस के साथ कैसे सारा खाना पीना, काम, मेकअप, कुछ भी बहुत मुश्किल है. नाउ यूजिंग माई बॉन्ड दिस वे माई फेवरेट मीडियम टू फुल कवरेज, ये मैं अपने शोज पे भी यूज़ करती हूँ. द शेड इज़ लाइट बेज क्योंकि ब्राइडल ऐसे में अप्लाई है. एक्चुअली आई एम नॉट गोइंग टू डू एनीथिंग डिफरेंट देन आई डू अदरवाइज वैसे, क्योंकि आप ज़्यादा ब्राइडल पे ज़्यादा बेज चीज़ें लगा लेते हैं तो आप बिल्कुल स्नो वाइट लग जाते हैं इन अ बैड वे. But still, I'm using it a little more generously than you do. Neck ka makeup thoda sa main baad mein bhi apply karungi. But the trick is ke shaadi ho, walima, kuch ho, zyada, bahut zyada aapne cakey face nahi karna. It's just not natural. इस मेकअप से वैसी पिक्चर्स अच्छी आती हैं और आपको जिसने सामने देखना है वो ना डर जाए. नॉर्मली हम देखते हैं सैलून से लड़कियाँ आती हैं तो डर लगता है उनको करीब से देख के. पिक्चर्स में ठीक आते हैं क्योंकि उस ब्यूटिशियंस आर जस्ट फोकसिंग, पिक्चर्स में बहुत अच्छा है. ज़रूरी नहीं है जो सामने देखेंगे वो क्यों डरें भाई दुल्हन देख के. यहाँ ज़्यादा मुझे मेकअप नहीं रखना बिकॉज कंसीलर ने भी आना है. आई एम वेरी कॉन्शियस कि पहले मेरी आईब्रोज जो हैं शेप हो जाएँ, फिल हो जाएँ, उसके बाद ही फिर मैं जो है आई मेकअप वगैरह शुरू करूँ. अब जैसे टाइम गुजर रहा है माई हैंड्स आर शिवरिंग, मैं नर्वस हो रही हूँ ज़्यादा कि इतनी बड़ी, बहुत बड़ी मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लिया है. आई एम ऑलरेडी रिग्रेटिंग इट 50%. अभी रुक जाऊँ क्या करूँ, अब तो करना पड़ेगा. इतनी जल्दी तो कोई मेकअप आर्टिस्ट आ सकती हूँ. Oh, I miss you all my friends. बालों के वक्त सही किया सोना है क्योंकि बालों का मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं. सो विल जस्ट कीप इट सिंपल. लेट्स से मेरे पास में स्पार्कल आई लाइनर भी है, मे बी आई एम गोना यूज इट, आई डोंट नो. बट फॉर माई आई पैलेट मेरे पास बहुत सारी आई पैलेट्स हैं और फॉर दिस स्पेशल ओकेजन मेरी नताशा डिनोना की जो पैलेट है मेट्रोपोल, दैट्स व्हाट आई एम गोना यूज. इट हैज़ लवली अमेजिंग शेड्स. उस ग्रीन ड्रेस के साथ आई एम गोइंग टू यूज दिस द ग्रीन्स एंड द ब्राउन्स हियर. And let's see how it goes. जब भी मेकअप करें कीप द ड्रेस इन फ्रंट ऑफ यू सो यू हैव एन आइडिया एंड यू कीप ऑन मैचिंग एंड कॉम्प्लीमेंट द शेड्स. तो उसमें पैलेट और ड्रेस सामने होना चाहिए. एंड इधर लाना. सो इफ आई कंपेयर विद माई ड्रेस राइट हेयर, ड्रेस के साथ एंड राइट हेयर कौन से शेड्स जा रहे हैं इसमें. दिस वन इज अ डार्क ग्रीन, दिस इज नाइस, दिस इज ग्रीन, द गोल्ड ग्रीन, नॉट दिस वन. नहीं ये चल रहा है. One minute, I can probably swatch it and see. तो सारे शेड्स को अगर आप लगा के swatch करके anywhere आप ड्रेस के साथ मैच कर सकते हैं. ये इसके साथ वो आपको शायद इतना क्लियर नजर ना हो लेकिन जो मेकअप कर रहा है उसको समझ आ गया. सो आई एम इन द राइट family of shades. Contouring ke liye I use foundation as well as powder for a good effect. So Charlotte Tilbury ka 10 neutral hai which is a dark brown. Thoda sa bahar niche bol ke aur shor na kare. Mujhe aaj sabse daant padegi ki serious shor na kare shaadi wale ghar mein. I'll still try. Thoda rope to hai mera. तो मज़े का इससे ब्रॉन्जर लुक भी आ जाती है विद द सेम फाउंडेशन. सेम शेड जो कंटूरिंग के लिए मैंने यूज़ किया है वही मैं थोड़ा सा डार्क शेड्स को आईज के नीचे हल्का सा. ऑब्वियसली आई हैव नॉट बीन स्लीपिंग प्रॉपरली तो इसको थोड़ा सा कवर करने के लिए.
Now the concealer. Beauty Blender is a lifesaver. After applying the concealer, I'm using Laura Mercier ka Secret Eye Brightening Powder. बड़ा मैं generously कर रही हूँ और क्या अंतिम चीज़ें माशाल्लाह पूरी वीडियो में आपको इसकी ना मस्ती, आवाज़ें, बातें और ज़्यादा लगाऊंगी so that जो मेरा eye makeup है उसका fallout ना हो. This gives you a lovely glow brightening, like the name suggests. जैसे इसका नाम है वैसे इसका काम है ब्राइटनिंग पाउडर. इट एक्चुअली ब्राइटन्स योर आई एरिया. दिस इज द बनाना पाउडर बाय हुदा. दिस इज फॉर द रेस्ट ऑफ माय फेस यहाँ बेक करने के लिए. And now the eye makeup. General eye prep के लिए I'm using क्या नहीं टूट रहा नीचे. Charlotte Tilbury का again the Bella Sophia palette, luxury palette. इसके shades बड़े मज़े के हैं. You can see right here. इसमें जो white है as a base मैं इसको use करूँगी all over my eye. इससे ज़रा eye brightening भी आ जाएगी और स्मूथ भी स्किन हो जाती है. इट्स अ नाइस बेस फॉर द आई बिकॉज कंसीलर हम लगा चुके हैं. थोड़ा सा मैं नीचे भी इसको we are just pretending कि मैं शादी में भी शादी के लिए तैयार नहीं हो रही, ट्यूटोरियल के लिए तैयार नहीं हो रही. आई एम जस्ट शो के लिए मेकअप कर रही हूँ कैजुअल सो दैट माई हैंड्स मूव ऑटो पे एंड आई एम नॉट नर्वस. लिड इससे थोड़ा नेचुरली डार्क हो जाती है. Yes, Alize. Not right now. मुझे बाल कर्ल करने हैं. आई कमिटेड एंड आई रियली वॉन्ट डू इट फॉर हर. चाहे मेरे बाल बने ना बने अलीजे के बाल बने. एंड शी लव्स द वे आई कर्ल हर हेयर. मैं इसको इतनी दफा कहती हूँ किसी और से करा लो लाइक नो मामा यू विल डू इट फॉर मी. आई कर्ल लेट माई बेबी डाउन इवन ऑन माई वेडिंग डे. कैन यू इमेजिन इन अ फ्यू आवर्स my status is gonna change. I'm gonna be Mrs. Vessel Rao. This is so overwhelming. Legally meri position change ho jayegi and I will be my status as from Miss will become Mrs. Oh wow. And I'm so looking forward to this. I'm so happy because I am mashallah wearing such a gentleman. Such a nice person. तो अगर थोड़ा सा भी कोई डाउट चीज़ें होती हैं वो आपको एक बैड फीलिंग हो रही होती है कि कोई नाराज़ है, कोई चक्कर है या आपको बंदा फजूल में मैसेज चीज़ें स्ट्रेस कर रहे होते हैं, कुछ ग्रूम्स को आदत होती है शादी वाले दिन भी बंदी को स्ट्रेस दे रहे हो, तो आई एम वेरी रिलैक्स बिकॉज आई एम नॉट गेटिंग एनी डिस्टर्बिंग टेक्स कॉल्स बिकॉज आई नेवर डू माशाल्लाह. इज सो ईजी टू गेट अलॉन्ग विद एंड इंशाल्लाह ईजी टू लिव विद. I'm going in with this nice terracotta brown. This beautiful green जो मैंने सिर्फ Natasha Denona की palette में ही देखा है. It's beautiful. Mom, how are the preparations going?
But I'm so nervous and I'm regretting it. मैंने कि क्यों कर रही हूँ मैं makeup. I'm not sure if it was a good idea or a bad one. You do your makeup yourself? Yeah. What do you think? Am I doing? आपने सारे dramas को makeup किया है. हाँ. अब भी क्या? Dramas shows I know, but अभी it's you know for your own wedding. I think it's special when you do it yourself. है ना? And you're doing it so well. फिंगर से बेस्ट ये जो एप्लीकेशन होती है नताशा जेनोना का मेकअप रेडी एंड अलीजा सीरो Let's see and it's nice. अच्छा लग रहा है ना वलीद माई असिस्टेंट इज विद मी और ये मेरे हर वीडियो में साथ होते हैं तो उसको पता है मेरे शोज में भी इज विद मी. हे अज़ान कम कम बेटा माँ को आप ऐसे कहते हैं ये क्या तुम्हारे कपड़े इस्त्री हुए जल्दी बेटा इस्त्री करके पहनो मुझे आपको देखना है कपड़े इस्त्री और बैठना उसके बाद उठना बैठना नहीं ड्रेस खराब हो जाएगा. I don't want it creased. ये देखो ना विद द शेड यस विद माय कम ऑन लेट्स सी करी क्या बात मुझे बाकी ब्राइडल की तरह बहुत गोल्डन वोल्डन ऐड नहीं करना और इस नेल की वजह से मेरे फिंगर टिप्स का एक्सेस नहीं हो रहा मेरी क्रीज आईलेड तक आईलेड बेसिकली क्रीज पे तो इतना नहीं करना लेकिन इट्स मेकिंग इट मोर डिफिकल्ट. मुझे लगता है बहुत दफ़ा सैलों जाके बच्चियाँ या बहनें मेकअप करा के आती हैं ना उससे जोकर बन जाती हैं बहुत कुछ अच्छे लोग करते हैं कुछ बिल्कुल फनी क्लाउन बना देते हैं तो बेटर जो आप यूज टू हैं लुक नेचुरल एंड नाइस. कपड़े मेन गेम उठाते हैं आपको लगता है मेकअप और बाल से मैंने अपनी क्या दफाई कर लेनी है. बाल हमेशा शादी वाले दिन फॉर एनी पार्टी कीप इट सिंपल. एक मम्मी का वो ये इधर फैसल का ये गजरे मैं पहनूंगी मिरर भी बड़ी अच्छी जगह हो गया फिक्स नादिया ब्यूटीफुल आई लव यू थैंक यू ज़्यादा नहीं तंग तुम्हारा ट्यूटोरियल बन रहा है करने सही है मैं बहुत क्या तुम्हारे ड्रेस के साथ मैच कर रहा है पिंक यू आर सो गुड एट मेकअप बेटा लेकिन माय लिपस्टिक बहुत टाइट वो तो अभी सर मैंने प्लम्प लगाया था कि लिपस्टिक बड़े लगे ठीक है लिपस्टिक लगाऊं ठीक है ओके मेरी बेटी है पता ही होगा क्या कर रही है. कम हियर आई लव आई लुक सो वियर्ड नो यू लुक अमेजिंग ऑलवेज बच्चियां तो सब प्यारी लगती हैं हर वक्त क्यों करती है ऐसे बच्ची Why can't they just close the door? Why is it so difficult? ऑटो क्यों नहीं इनके सिस्टम में आ जाता है बचपन से चीख रही हूँ दरवाजा बंद करो और या चप्पल पहन के घर में घूमो शूज पहनो दरवाजा बंद करो शूज पहनो दरवाजा यही चीख रही है. अजान डांस नहीं किया आज ठीक है आज हुई जान दरवाजा फुल बंद करो प्लीज जो मेरे ब्रदर लॉ की आवाज़ आ रही है सारा काम करा रहे हैं ही इज़ सच अ नाइस ब्रदर आई एम सो लकी कि मेरे ब्रदर लॉ इतने अच्छे हैं. माई ब्रदर इन लॉ उमर भाई इज़ मोर देन अ रियल ब्रदर टू मी ऑनेस्टली डेकेड्स गुजर गए उनको सादिया को माशाल्लाह साथ देखते हुए एंड दे आर द बेस्ट कपल माई फेवरेट कपल एंड सादिया इज़ ऑलवेज देयर फॉर मी और उमर भाई तो इज़ माई रॉक. मुझे पता है शादी है कोई मसला है कोई कभी लाइफ में प्रॉब्लम हुई उमर भाई इज़ देयर ही इज़ गोइंग टू टेक केयर ऑफ एवरी थिंग.
रही हूँ मैं डार्क ग्रीन्स के जो शेड्स हैं इसी पैलेट में आई एम यूजिंग देम ओनली एक ही पैलेट से सारा मैंने मेकअप किया है ओके जो मैंने आपके साथ नहीं शेयर किया वाज द एप्लीकेशन ऑफ द लैशेस बिकॉज आई एम नॉट एट ऑल कॉन्फिडेंट व्हेन इट कम्स टू अप्लाइंग द लैशेस यू नो वेरी वेल तो मैंने कहा कैमरा बंद कर दो लेकिन सरप्राइजिंगली आप यकीन करें आई हैव नो हेल्प एंड आई डिड इट इन वन शॉट माशाल्लाह आई थिंक आई एम जस्ट ब्लेस्ड टुडे तो और ये आई जस्ट होप कि ये इवेंट के टाइम पे द लास्ट थिंग यू वांट इज कि लैश जो है उखड़ने लग जाए बट आई हैव गॉट माय ग्लू हैंडी मुझे लगता है पाकिस्तान में ज़्यादातर जो ग्लूज मिलती हैं फॉर लैशेज आर हॉरिबल तो ये जब बाहर से आपको मेकअप या कुछ मंगवाएं तो मेक श्योर यू गेट द लैश ग्लू बिकॉज यू वॉन्ट गेट अ गुड वन हेयर या तो वाइट होगी या कुछ उसमें ऐसा इशू होगा तो ओके आई एम ऑलमोस्ट डन एंड हाउ डू आई लुक है सही है बेस्ट अच्छा थोड़ा सा मुझे लाइनर लगाना है जस्ट टू गिव मोर डेफिनेशन टू द आई लैश लगाने के बाद नजर नहीं आता कि आई लकी लाइन का है एंड फॉर सच फाइन डिफिनेशन यू नीड लिक्विड लाइनर आई एम यूजिंग हुदा का लाइनर अच्छा एंड ऑल्सो आई वुड सजेस्ट यू कि जब आप लैश लगाओ तो उसकी टिप पे एंड में आफ्टर यू डन विद योर मेकअप थोड़ा सा ग्लू कॉप डैप कर दें एंड ऑलवेज यूज लैश की ब्लैक ग्लू So not too much liner, just outlining it nicely. ओके द मेकअप इज़ डन लाशॉन भी मैंने ऐड कर लिया लिटिल हाईलाइटर हेयर ऑल्सो अब आई होप कि दोनों चीज़ें बैलेंस दोनों साइड्स बैलेंस हुई और सिर्फ मैंने अपना पैलेट लिप पैलेट यूज़ करनी है फॉर द लिपस्टिक आफ्टर आई हैव चेंज्ड इनटू माय क्लोथ्स सो आई एम गोना गो एंड गेट रेडी नाउ फाइनल कपड़े एंड देन ज्वेलरी सब्सक्राइब टू आउटस्टाइल बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी कोई आउटस्टाइल की वीडियो आए नेवर मिस अ वीडियो ऑन आउटस्टाइल